रातों में उल्लुओं की आवाजें सुनाई देती हैं, तो चलो आज उनके छुपे हुए हथियारों के बारे में जानते हैं। उल्लू तो रात के शिकारी होते हैं यार। दूर से भी सब कुछ साफ दिखता है उन्हें, जैसे दो दूरबीनें आंखों में लगी हों। इतना ही नहीं, उनकी सुनने की शक्ति भी कमाल की है। दूर से ही अपने शिकार की हल्की सी भी खड़खड़ाहट सुन लेते हैं। देखने और सुनने की ये खासियतें उन्हें दूसरे जानवरों से अलग बनाती हैं। तो अगली बार जब कोई उल्लू दिखे, तो याद रखना, तुम रात के एक मास्टर को देख रहे हो। जानवरों की दुनिया के और भी रोमांचक रहस्य जानने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो और खोज जारी रखो।